लो। तो यहाँ पे हमने पेशेंट को नॉन इन्वेजिव वेंटिलेशन के लिए जो है ये वेंटिलेटर अटैच किया है, साथ में एनआईवी मास्क लगाया हुआ है। इस केस में क्या होता है कि पेशेंट को इंटूबेट नहीं किया जाता है, पेशेंट को एक फेस मास्क के द्वारा वेंटिलेट किया जाता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो इसकी जो मूड्स हैं, इसमें दो टाइप के मूड्स आते हैं। एक होता है एनआईवी प्रेशर कंट्रोल और एक होता है एनआईवी प्रेशर सपोर्ट। तो यहाँ पे प्रेशर कंट्रोल के बारे में हम बात करेंगे। तो सबसे नीचे जहाँ पे आप देख सकते हो इसकी जो इंटरफेस में आप यहाँ पे एनआईवी प्रेशर कंट्रोल की जो सेटिंग अगर हम ओपन करते हैं तो यहाँ पे दो मूड्स दिखते हैं। यहाँ पे एनआईवी प्रेशर सपोर्ट और दूसरा प्रेशर कंट्रोल, ये दो मूड्स यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो इसमें से हमने प्रेशर कंट्रोल वाले को सिलेक्ट किया हुआ है अभी। तो इस पे हमने क्लिक कर सकते हैं, अगर आपने दूसरा करना है तो वो भी कर सकते हो।